YK टूर्स एंड ट्रैवल्स कई बरसों से हज और उम्रा की खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं। शहर हैदराबाद की आवाम के लिए YK टूर्स एंड ट्रैवल्स लेकर आए हैं 15 से 17 दिन तक का उम्रा प्लस होली लैंड पैकेज बिसाइड सफीना होटल, कोटला अलीजा, हैदराबाद। हाय नाज़रीन, अगली खबर हम आपको बताने जा रहे हैं जो कि नारसिंगी के पास से है। नारसिंगी जो कि रेसिडेंशियल एरिया है, वहां पर बैरागी गुड़े के पास मिलिट्री की ट्रेनिंग के दौरान एक गोली आकर एक बिल्डिंग के 5th फ्लोर की विंडो पर लग जाती है। उसका गिलास फूट जाता है। शुक्र है किसी की जान तो नहीं गई है। पता नहीं मिलिट्री वाले किस तरह की ट्रेनिंग ले रहे हैं या तो किस तरह की ट्रेनिंग दे रहे हैं जिसकी वजह से जो है मुकामी रहने वालों को आफत भी आ सकती है या तो फिर इनकी जान भी जा सकती है। शुक्र है लेकिन फिलहाल तो किसी की जान नहीं गई। लेकिन ये किस तरह की ट्रेनिंग है? अगर यहाँ पर मिलिट्री का ट्रेनिंग कैंप भी है तो शायद इसको जो है वहां से हटाकर कोई दूसरे एरिया में डालना चाहिए, वरना जो है रहने वाले मुकामी लोगों को जान को खतरा भी हो सकता है। तो आइए खबर आप देख सकते हैं मिलिट्री एरिया नारसिंगी के पास से। YK टूर्स एंड ट्रैवल्स कई बरसों से हज और उम्रा की खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ हज एंड उम्रा से मंजूर शुदा आईटा सर्टिफाइड एजेंट शहर हैदराबाद की आवाम के लिए YK टूर्स एंड ट्रैवल्स लेकर आए हैं 15 से 17 दिन तक का उम्रा प्लस होली लैंड पैकेज, जिसमें उम्रा के साथ आप जॉर्डन, फलस्तीन, इसराइल, इजिप्ट में अंबिया और साहबा कराम के मज़ारों की ज़ियारत का शर्फ भी हासिल कर सकते हैं, जो आपकी रूह को ताजगी देगा और आपको अपनी ईमान की ताकत महसूस कराएगा। आज ही अपना सफर बुक करें YK टूर्स एंड ट्रैवल्स बिसाइड सफीना होटल, कोटला अलीजा, हैदराबाद।